नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर विदुर शर्मा। आपने देखा पिछले कुछ 15 दिन से हर घर में हर को खांसी बहुत तेज हो रही है। खांसी इतनी बदतर तक होती है कि आदमी खांसते खांसते थक जाता है, पूरा शरीर जकड़ जाता है, सीना फटने लगता है, सीने में दर्द हो जाता है और खांसी नहीं रुकती। देखो दोस्तों, ये देखिए, ये महिला खांसी जा रही है, खांसी जा रही है और परेशान हो गई, लेकिन खांसी रुकने का नाम नहीं लिया। नाना प्रकार के कफ सिरप पीना पड़ते हैं, गर्म पानी पीना पड़ता है, हल्दी पानी पीना पड़ता है, लेकिन खांसी ठीक नहीं होती। आखिर ऐसी क्या वजह हुई है कि कुछ समय में ऐसे लोगों को भी पिछले कभी वो बीमार ही नहीं पड़े, कभी उनको जुकाम खांसी नहीं हुई, लेकिन इस बार खांसी बहुत तेजी से, बहुत तीव्रतम और बहुत खतरनाक तरीके से हो रही है। दोस्तों, ये देखिएगा, ये है इन्फ्लुएंजा वायरस। इन्फ्लुएंजा वायरस आरएनए वायरस होता है और ए सब टाइप होता है, इन्फ्लुएंजा ए, और इसमें ये है H3N2, इन्फ्लुएंजा ए H3N2। विशेष तौर पे जब मौसम बदलने लगता है, गर्मी आने लगती है, ठंड जा नहीं पाती, बीच में नमी आ जाती है, बदलता मौसम होता है, फरवरी के आसपास का महीना है, मार्च शुरू हो गया है। ऐसे बदलते मौसम में नाना प्रकार के पोलन्स भी काफ़ी एक्टिव हो जाते हैं, वायरल लोड बढ़ जाता है, आरएसवी वायरस बढ़ जाता है, एडिनो वायरस बढ़ जाता है। विशेष तौर पे ये देखा गया कि अभी H3N2 वायरस का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो रहा है और इसके कारण आप अगर देखिएगा, इस वायरस को देखिएगा, इसमें ऐसा लगता है जुकाम, खांसी, कोल्ड, एलर्जी, छींके, लेकिन विशेष तौर पे जो बात है, इसमें बुखार भी होता है, शरीर बड़ा कमज़ोर होने लगता है, वीकनेस आ जाती है, हाथ पैरों में ऐसा लगता है जैसे जान ही नहीं हो, कहते हैं सत्य नहीं, जान ही नहीं, ऐसी स्थिति हो जाती है, आदमी परेशान हो जाता है। इसके जो नए लक्षण हैं, जैसा मैंने देखा, आपको बताया चित्र में, इस कई अनेकों प्रकार के लक्षण होने लगते हैं। आखिर ऐसा क्यों है? इसके कई थॉट हैं। H3N2 वायरस का प्रकोप ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। पहले जो भी हुआ था 1917 में स्पेनिश में, वो H1N1 था। 2008-2009 में जो हुआ, और साथ में अब जो H3N2 हुआ है, ये इन्फ्लुएंजा वायरस है। विशेष तौर पे अभी हम पोस्ट कोविड यानी कोरोना से निकल के आए हैं, और विशेष तौर में खांसी का कारण ये हो सकता है कि करीब करीब हर दूसरा या तीसरा व्यक्ति कोविड से ग्रसित हुआ, हल्का या ज़्यादा। इससे आपके फेफड़ों में प्रभाव आया, फेफड़ों में कुछ न कुछ उसमें बदलाव आया, और प्रोबेबली पूरी कंप्लीट रिकवरी नहीं हुई। ऐसे समय जो ऑलरेडी इंसल्टेड लंग्स हैं, जिनमें ऑलरेडी परेशानी हो चुकी है, जब ये वायरल लोड बढ़ता है तो शरीर में खांसी शुरू हो जाती है, खांसता रहता है, और 2 दिन में खांसी काफ़ी तेजी बढ़ जाती है। दोस्तों, मेरा आपको मतलब ये है कि अगर आपको हिस्ट्री है तो आपको इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लेना चाहिए। इस वैक्सीन को अगर आप लेते हैं तो आप आने वाले समय में इन्फ्लुएंजा नाम के वायरस से प्रताड़ित नहीं होंगे, और होंगे भी तो ज़्यादा सीरियस नहीं होंगे। साथ ही इसमें काफ़ी डूज एंड डोंट्स होते हैं। अगर आप परेशान हैं तो हम आपके लिए हाजिर हैं। मैं डॉक्टर विदुर शर्मा, मेरा मोबाइल नंबर 9314931114। मैं डॉक्टर विदुर शर्मा, मेरा मोबाइल नंबर 9314931114। आप निःशुल्क चिकित्सा के हेतु भी आप मेरे को अपना व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकते हैं, हम आपको समय बता देंगे। डरने की कोई बात नहीं, हम आपके साथ हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।